दोस्तों नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं आस्थाकांड एलएस सिरप के बारे में। अगर आपको भी खांसी है और आपकी खांसी में बलगम आता है तो एक बार आप आस्थाकांड एलएस सिरप का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसका इस्तेमाल आपको दिन में 3 बार करना है गुनगुने पानी के साथ 10-10 ml। आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और यह सिरप मैनकाइंड फार्मा कंपनी के द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा सिरप है, जिस पर MRP होती है 93 रुपये 50 पैसे। तो दोस्तों एक बार आप इस सिरप का इस्तेमाल ज़रूर करें। धन्यवाद।